बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? यकीन अच्छे होंगे, खुश होंगे, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो आज हम बनाएंगे मज़ेदार पकवान में आलू और अंडे के कबाब। बहुत ही मज़ेदार और यूनिक से, बहुत क्रिस्पी और क्रंची से ये हमारे कबाब है। आप एक दफ़ा बनाएंगे तो आप कोई और कबाब नहीं बनाएंगे। बहुत ही लजीज और मज़ेदार बनते हैं, नहायत क्रिस्पी। तो चलते हैं टाइम ज़ाया के बगैर अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने लिए हैं 2 आलू, बॉयल बड़े बड़े से आलू ले लिए हैं मैंने, और इसको बॉयल करके मैश कर लिया। बिल्कुल एक बड़ी प्याज से बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है। 5-6 हरी मिर्चें ली हैं मैंने, वो भी डाल दिया। हरा धनिया भी मैंने इसमें डाल दिया है। हमारी वीडियो शुरू से एंड तक वॉच किया करेंगे, कोई स्टेप रह ना जाए और आपकी रेसिपी ख़राब ना हो जाए। मैंने ली है यानी 100 ग्राम के करीब मैंने लिए चिकन को नमक में बॉयल करके उसे शेड कर लिया है। अगर आपको दिल करे तो डालें, अगर नहीं चाहते तो आप अंडे यानी कि आलू के ऐसे भी बन जाएंगे। 1 चमचा मैंने डाला है, 1 टीस्पून यानी 1 चमचा छोटा वाला काली मिर्च डाली है। 1 ही चमचा यानी कि मैंने छोटा वाला कुटी हुई मिर्च डाली है। ये देखें, और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। जो मैंने अब तो आधा चमचा डाला, आप जितना आप नमक खाते हैं उतना डालें। 1 चमचा मैंने कुटा हुआ जीरा डाला है। 1 ही चमचा मैं डालूंगी इसमें चाट मसाला। चाट मसाला डालने से इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार हो जाता है। अच्छा वाला चाट का मसाला डालें। इसमें डाला है मैंने 1 चमचा कुटी हुई यानी कुटा हुआ धनिया डाला है, दरदरा सा कूट कर। इसमें थोड़ा सा मैं डालूंगी ऑयल, 1 चमचे के बराबर। ऑयल डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। आप कभी भी आलू के कबाब वगैरह बनाएं तो आप जो फ्राई किया हुआ ऑयल होता है उसमें से थोड़ा सा डालें इसको, बहुत ही मज़ेदार से आपके कबाब का टेस्ट हो जाता है। अंदर से बहुत सॉफ्ट और मज़ेदार से बनते हैं ये। अब मैं सबको मिक्स कर लूँगी, सारे मसालों को एक जगह कर लूँगी कि सब चीज़ मिक्स हो जाए और अच्छी तरह से हमारा मसाला तैयार हो जाए। अब मैं 3 अंडे बॉयल कर उसको हाफ हाफ कटिंग कर लिया है, और थोड़ा सा अब यानी कि ऑयल लिया है मैंने हाथ के ऊपर, और उसके ऊपर मैं यानी आलू का बैटर यानी आलू चिकन जो मैंने सब चीज़ों का बैटर बनाया था उसको मैं इसके ऊपर रखूँगी, और आलू को इसके ऊपर ये यानी कि आलू के बैटर के ऊपर आधा अंडा जो मैंने काटा है। आप इससे भी छोटे बना सकते हैं, अगर बगैर अंडे के भी बनाना चाहें तो बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप चीज़ भी डाल सकते हैं इसमें, मोज़रेला चीज़ भी, चेडर चीज़ भी, जो आपको अच्छा लगे, जो यानी कि टेस्ट जैसे आपके घर वाले खाते हैं उस तरह से बना लें। मगर अंडे में बहुत ज़्यादा लजीज और मज़ेदार से बनते हैं। मैंने इसी तरह से सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब मैंने एक अंडा लिया, उसमें थोड़ा सा दूध डाला यानी कि आधा यानी कि कप के बराबर दूध डाला है इसमें मैंने अंडे के अंदर। अच्छी तरह से मैं इसे खूब मिक्स करूँगी। एक चाट का मसाला, 1 चमचा मैंने चाट का मसाला डालकर खूब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। मैं इतना फेंटूंगी कि चाट का मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो जाए इसके अंदर और हमारा मिक्सर तैयार हो जाए अंडे का। मैंने देखें एक पहले से बनाकर रख लिया, मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ। ये देखें, मैंने पहले इसको अंडे में डिप करा, अंडे और दूध के यानी कि मिक्सचर में। फिर मैं इसके अंदर यानी कि ब्रेड क्रम्स लिए हैं मैंने, ये घर में ही तैयार करते हैं ब्रेड क्रम्स हम लोग, यानी कि ब्रेड जो बचती है आपके उसी के अंदर चॉपर में डालकर आप इसे तैयार कर लें घर में ही, बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं होती। मैंने इसको फिर दोबारा से कोटिंग करा है, एक दफ़ा करने के बराबर, फिर अच्छी तरह से करें। देखिए इस तरह से ये लग जाएगा। आप 2 दफ़ा की कोटिंग करें, अगर आप 1 दफ़ा करना चाहते हैं तो 1 दफ़ा करें। पहले ही मैंने कढ़ाई में ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया। देखिए इतना गर्म ऑयल होना चाहिए, अगर आप हल्के पे रखेंगे तो आपके क्रम्स जो है लगाए हमने ब्रेड क्रम्स वो हट जाएंगे। यानी कि आप इतना ऑयल गर्म रखें मीडियम आंच पर कि आपकी देखें, आपको नज़र आ रहा होगा कितने बबल्स इसके अंदर आ रहे हैं। इतना ही ऑयल आपका गर्म होना चाहिए। आप इसको 4 से 5 मिनट लगेंगे और ये अच्छे बिल्कुल क्रिस्पी से आपके ये कबाब तैयार हो जाएंगे। ये देखिए, मैं इसको चाहे चमचे की मदद से या कांटे से आप इसको थोड़ा थोड़ा हिलाएं कि चारों तरफ से एक जैसे सिक जाएंगे। ये देखिए अच्छी तरह से आप इसको मैं चारों तरफ से हिलाऊंगी, ये फूलकर इतने बड़े बड़े यानी कि और मज़ेदार बड़े से बन जाएंगे। ये जितने हमने इसको करा फूलकर और बड़े बड़े कबाब तैयार हो जाएंगे। ये बहुत ही अच्छे यानी कि क्रिस्पी से बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट, ऊपर से क्रिस्पी और क्रंची से होते हैं। ये देखें, इसको मेरे 4-5 मिनट हो चुके हैं। अब देखिए चारों तरफ से एक जैसे सिक गए। मैं अब सबको निकाल लूँगी। ये देखिए अच्छी तरह से आप एक, अब मैं इसको झाड़ कर इसका ऑयल भी यानी कि इसके अंदर वैसे ऑयल जाता नहीं है, और बिल्कुल आप इसको यानी कि ऐसे करके निकालेंगे तो ऑयल बिल्कुल भी नहीं आएगा। मैं सारे ऐसे ही निकाल लूँगी। देखें कितने अच्छे और कितने क्रंची, आपको इसकी आवाज़ सुनिए, इसके आपको इसकी चमचे की महसूस हो रही होगी कितनी कड़क बनेगी। ये बहुत ही क्रिस्पी, देखें अंदर से कितने अंडा भी है इसके अंदर, अंडा है, आलू भी है, आलू है, चिकन भी है, सब्जियां भी यानी कि हरा धनिया, हरी मिर्च, सब चीज़ें इसमें डाली है। बहुत ही मज़ेदार से बनते हैं। आप इफ्तार पार्टी में बनाएं, इफ्तार में बनाएं, पकौड़े की जगह आप ये बनाकर खाएं, बहुत ही मज़ेदार से लगेंगे और बहुत हेल्दी, इसमें अंडा भी होता है। बहुत ही मज़ेदार और लजीज से बनते। तो व्यूअर्स, आज की हमारी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें कि आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी रेसिपी।